हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे कुछ स्पेशल चीज़ तो नहीं है जो टीवी पे ऐड नहीं आती है आलिया भट्ट वाली, जो ऐसे डार्क फैंटेसी के छोटा सा ऐसे केक बना देती हैं माइक्रोवेव में रख के। सब लोगों के पास माइक्रोवेव तो नहीं होता, पर हम इसे बिना माइक्रोवेव के भी बना सकते हैं बड़ी आसानी से। तो आज हम इसे बिना माइक्रोवेव के बनाने वाले हैं। इसके लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, ये बहुत टेस्टी लगता है वैसे ही। डार्क फैंटेसी का 10 रुपये वाला शैशे पैक, सॉरी, इसमें आप जितने बनाने उतने बना सकते हैं। और आप कोई और कंपनी का भी ऐसे चॉकलेट बिस्किट्स ले सकते हैं फील्ड वाले में। तो डार्क फैंटेसी ले रहा हूँ। एक बोल, एक चाय बनाने वाला पतीला, एक कटोरी पानी, आप 2 कटोरी भी ले सकते हैं, और एक ये मेल्ट करने के लिए। सबसे पहले लाइटर की सहायता से मैं इसे बर्न कर लूँगा। अब ये जो मेरा 1 कटोरी पानी है, ये सिंपली मैं इसमें डाल देता हूँ। मेरा 1 कटोरी में काम बन जाएगा फ्रेंड्स। अब इसे अच्छा उबाल आने तक उबाल लें, मतलब पानी में अच्छा उबाल आना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, पानी में अच्छा उबाल आ रहा है। अब ज़रूर आप कांच का बोल यूज़ करते हैं तो ठीक है, नहीं तो ये इस पे ऊपर सतह टच ना करे, इसीलिए मैं इसमें मिल्टन का एक गैस के साथ ही मिलता है, इसे आप रख सकते हैं। मैं ऐसे रख रहा हूँ, ऐसे करके। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये जो है इन्हें फाड़ के फ्रेंड्स मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब मैं 1 से 2 पानी के छींटे लूँगा। आप दूध भी ले सकते हैं, पर मेरे पास अभी दूध अवेलेबल नहीं है। चिंता मत कीजिए, इससे ख़राब नहीं होगा, वो सॉफ्ट जल्दी होगा फ्रेंड्स। इसे हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है। ये देखिए, जैसे आप देख सकते हैं, इसे भी हम इसी तरह सिक डालने देंगे अच्छी तरह। गैस की आंच को थोड़ा कम कर लेंगे, इसे हल्का सा सरका लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हीट आ रही है फ्रेंड्स, थोड़ा और कम कर देते हैं गैस को, ताकि जो है ये जो केक्स है हमारे डार्क फैंटेसी केक्स, ये अच्छी तरह सीखें। एक मिनट में आपको पानी का उबाल दिखाता हूँ एक साथ। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स आप उबाल। दूध डाले तो और अच्छा, पर मैंने फ्रेंड्स गरीबी में आटा गीला वाला सिस्टम है, टर्न करके पका लें इसे अच्छी तरह। थोड़ा पानी डाला था तो ये थोड़े ऐसे हो गए हैं, पर अच्छे से सीखने के बाद ये अलग लगेंगे, ऐसे ही सेक। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें वो ढक्कन भी रखा है ऐसे अच्छी तरह से सीख जाने के लिए, मतलब अंदर से भी सॉफ्ट हो जाए। अगर आप दूध और पानी ना डालें तो ये और अच्छा बनेगा। फिर फ्रेंड्स मुझे थोड़ी जल्दी है, इसीलिए 5 मिनट और सेकता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, बनके ये तैयार हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बन गया है। देखने में थोड़ा हल्का सा काला आपको लग रहा होगा, क्योंकि हमने इसमें तो दूध डाला है, और आप ना ऐड करें तो ये और अच्छा बनेगा। मैंने पूरा चम्मच इसके अंदर डाला है। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत सॉफ्ट है। आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी बनता है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप इसमें दूध वूध ना डालें, एक ढक्कन लगा के अच्छी तरह से सिक के दें।
थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करते हैं फ्रेंड्स। और अगर आपको अच्छी लगेगी तो सब्सक्राइब तो आप खुद ही करेंगे, उसमें बताने की ज़रूरत नहीं है। बाय फ्रेंड्स, हैव अ नाइस डे।